अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप सब ठीक होंगे, जहाँ होंगे खैरियत से होंगे, खुश होंगे, आबाद होंगे। तो आज एक नई सुबह के साथ आप सबको गुड मॉर्निंग। तो आज ये तूफ़ान की फोरकास्ट थी, तो देखें कितनी तेज़ अभी स्नो गिर तो रही है अभी, लेकिन स्टार्ट हुआ है। तो कह रहे हैं कि शायद इससे ज़्यादा तेज़ होगा। सब जगह आज बंद है। देखें हवा कितनी तेज़ चल रही है, आपको स्नो गिरने की रफ़्तार से ही पता चल रहा होगा। बहुत तेज़ हवा है। और मैं तो ये खिड़की से भी व्लॉग बना रही हूँ क्योंकि बाहर आप जा ही नहीं सकते पूरे रास्ते। आज हर जगह उन्होंने स्कूल्स हर जगह बंद कर दिए, तो अभी कहीं जा तो नहीं सकते, यहीं से बना रही हूँ। आपको ये इसके गिरने की रफ़्तार से पता चल रहा होगा कि हवा कितनी तेज़ चल रही है। अभी स्टार्ट हुआ वो कह रहे हैं कि अभी इससे ज़्यादा तेज़ स्नो होगी और हवा भी बहुत तेज़ चलेगी। वेदर फोरकास्ट है। अभी भी 60 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से हवा चल रही है, तो बहुत ज़्यादा तेज़ हवा है। जैसे ही फैज़ अहमद फैज़ की एक पोएम याद आ गई पाकिस्तान के हालात के अकॉर्डिंग, तो चले आपसे वो शेयर करती हूँ इस मौसम के साथ। वो भी कि तेरे होंठों के फूलों की चाहत में हम दार की खुश्क टहनी पे वारे गए, तेरे हाथों की शम्मों की हसरत में हम नीम तारीक राहों पे मारे गए। सूलियों पे हमारे लबों से परे तेरे होंठों की लाली लपकती रही, तेरी जुल्फ़ों की मस्ती बरसती रही, तेरे हाथों की चांदी चमकती रही। हाँ, तेरे हाथों की चांदी चमकती रही। जब खुली तेरी राहों में शाम सितम, हम चले आए लाए जहाँ तक कदम, लब पे हरफ़े गज़ल दिल में कंदीले गम, अपना गम था गवाही तेरे हुस्न की, देख कायम रहे इस गवाही पे हम जो तारीक राहों पे मारे गए, हम जो तारीक राहों पे मारे गए। किसको शिकवा है गर शौक़ के सिलसिले, हिज्र की कत्लगाहों से सब जा मिले, कत्लगाहों से चुनकर हमारे अलम और निकलेंगे और निकलेंगे उस शाख के काफ़िले, कर चले जिनकी खातिर जहांगीर हम, जान लुटाकर तेरी दिलबरी का भरम, हम जो तारीक राहों पे मारे गए, हम जो तारीक राहों पे मारे गए। ये देखिए कितना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। और ये देखिए नीचे सुबह आपको दिखाया था ना, तब लेयर नहीं थी, अभी ऑलमोस्ट 10 इंचज़ तक, ये देखिए नीचे आपको फील हो रहा होगा, ऑलमोस्ट 10 इंचज़ तक स्नो गिर चुकी है और अभी गिर रही है। और अभी रात तक ऐसे ही स्नोफॉल होगी, हैवी स्नोफॉल। ये देखिए गाड़ियाँ आपको दिख भी नहीं रही होंगी इधर, वो देखिए वो गाड़ी जो है बिल्कुल ही हाइड हो गई है। ये देखें इतनी ज़्यादा स्नो है। ये देखें नीचे वो आपको फील हो रहा होगा सीढ़ियों के पास कितनी ऊंची लेयर है। ये देखें प्लांट्स जो हैं वो आधे आधे नीचे से कवर ही हो गए हैं, उनके स्टेम्स नज़र ही नहीं आ रहे। इतनी ज़्यादा आज तूफ़ान आया है बिल्कुल। और अभी शाम तक ऐसे ही रहेगा, 100 किलोमीटर फ़ी घंटा की रफ़्तार से विंड चल रही है। और ये देखें आपको देख के सर्दी लग रही होगी। और यहाँ -15 है इस टाइम, इतना धुंध जैसा सब लग रहा है। देखिए ब्लरी सारा इमेज आ रहा है।
क्योंकि वो इतनी ज़्यादा स्नो है। वो देखें सारी रास्ते हर चीज़ कितनी ऊंची बर्फ़ गिरी है। वो दूर आपको हीप्स ऑफ स्नो नज़र आ रहे होंगे, ऊंचे ऊंचे। तो अभी गिर रही है मज़ीद और अभी और गिरेगी। तो बस आज का व्लॉग मैं क्या बनाऊँ इतनी स्नो में, सिर्फ यही आपको मैंने कहा चलें स्टॉर्म दिखाते हैं, थोड़ी पोइट्री अच्छी सी शेयर करते हैं। और बस अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, हंसता मुस्कुराता शाद और आबाद रखे। और मौला हुसैन कोई गम ना दे गम हुसैन के सिवा। तो खुश रहिए, आबाद रहिए। अल्लाह हाफिज़।